अभी तौबा करें, अभी अल्लाह से माफ़ी मांगे और ख़ुद को बदलने की राह पर चल पड़ें। हदीस नबवी है, जो शख्स अपने गुनाहों से तौबा कर लेता है वो ऐसा है जैसे उसने कभी गुनाह किए ही नहीं। आइए हम सब मिलकर अल्लाह की जनाब में तौबा करें सच्चे दिल से। अल्लाह पाक कुरान में खुद फरमाते हैं, जिसने सच्चे दिल से तौबा की अल्लाह उसके गुनाहों को भी नेकियों से तब्दील कर देगा। बस यही वो मौका है, यही वो लम्हा है जिसमें हम अल्लाह की जनाब में तौबा करते हैं। अल्लाह हम सब की तौबा को कबूल